Let me once again check it. Polar equation of a conic, and already I have derived in earlier lecture how to get polar equation of conic, where L by R equal to 1 plus E cos theta. And apart from this, I also explained about let me share that coordinates, sign convention for polar coordinates. So let me recall in short what we have studied. See, this one is the polar equation, equation of conic section in polar form in R theta, L by R equal to 1 plus E cos theta. And the lecture which I have shared, in that already I have explained the proof of this one. L is the length of semilattice rectum. R is the length of the radius vector joining pole to the point. Okay, remember, see, in polar form, we already know this equation, that either you can use SP by PM ratio, this concept, eccentricity, and this definition to obtain equation of conic in Cartesian form. Cartesian form means in XY. Okay, or you can use this concept that intersection with a plane of a conic, we will get five different sections. So all that we have studied earlier. Now, to obtain polar equation, see, in R theta, we know that in polar convention, just wait. What is requirement? See, in Cartesian form, throughout notation adopted is, suppose this one is the origin, and on right, -3, for example, means we are at 3 units left to the origin. Okay, so this is the notation which we have adopted throughout, just to avoid confusion. And suppose if any point P is there whose coordinates are x and y, then one can reach this point by moving x unit parallel to x axis and y unit on y axis, parallel to y axis, then you will be there at P at this point x, y. There are several other ways. I mean, one can also do it in terms of the radius vector joining this origin to this point and the angle theta. So from this idea, it has been transformed to polar coordinate, because see, any point in polar coordinates will be denoted by R theta, and the requirement for this, just like in Cartesian, we have origin. So that role is played by pole here. Remember that when you are writing in polar coordinates, you have to first identify that where we are taking pole. Pole will be the point from which we will measure the distance, and initial line for which we will take the bounding line. So suppose this one is the point P whose coordinates is R theta. Polar coordinates is R theta. This means that the length of the radius vector is this magnitude of R. Okay, this one is the radius vector, and this denotes its length. And the angle which this line, if you join pole to this point, we will call this as bounding line. So the angle which this bounding line makes with the initial line, if this theta is measured positive when we are moving in anticlockwise direction. Otherwise, we will take negative. And first you have to fix theta. And if you are moving along this point, bounding line, and you are reaching the point, then we will consider R as positive, otherwise R as negative. So for example, I have interpreted it. And we have seen that in polar form, there can be more than one representation of a particular point. So remember that R is called the radius vector, theta vectorial angle. R is considered to be positive when measured away from pole, along the line bounding the, just like here, see, if I say -3 means we are on x axis left to origin. So minus sign is just used to denote that we are left to the origin, and +3 means we are 3 units right to the origin. So this is the convention adopted in Cartesian form. And here, when R is positive, when R is negative, when theta is positive, when theta is negative. So this I have already explained. So this notation, actually theta, we will always assume counter when moving anticlockwise, we will assume theta to be positive to avoid confusion, because this angle can be also, this will be also some angle, this will be also some angle. So there should be some standard procedure to identify, and should be common to everyone. So for that, all these notations are being adopted, okay? So this is the reason why. And you know, if, that one is a special case between this. When you consider your pole at origin, then in that case, this distance R, it will be R cos theta, and this will be R sin theta. So one can substitute x equal to R cos theta and y equal to R sin theta
to convert from Cartesian to polar and from polar to Cartesian. Now this one, so to derive this SP by PM ratio, you can see, now look at this one, this notation. See, suppose there is some point, this one is your conic, this one is your conic, and yes, this one is your conic. Suppose P is any point which traces this conic, and it is its distance from suppose the bounding angle is theta, bounding angle is theta, this one is r. Now same for the same point, I can have different representation. For example, look, if you look, say this line is the bounding line, this line is also making angle pi plus theta. So first fix the angle pi plus theta here. Now whether r is positive or negative, because we are moving in anti-clockwise direction, so pi plus theta will be positive. Otherwise you have to put minus sign before this. Now along this pi plus theta, see, this one is the bounding line, this one is the bounding line, and this bounding line, if you move along this bounding line, then r will be positive, but r is but this point is opposite to what this line, so r here, r has to be negative. So again you can consider this theta minus pi. See, theta minus pi, pi minus theta is this one, obviously pi is greater than theta, and we are moving since anti clockwise, so you need to put minus sign here, so it will be theta minus pi. Now this is your bounding line, and if you are moving along the bounding line, then r will be positive, but here we are writing for p, so we have moved opposite to it, and this is the reason why here we have minus r. ठीक है, तो किसी एक पॉइंट की एक से ज्यादा रिप्रेजेंटेशन हो सकते हैं पोलर में. सेम इज ट्रू हियर. तो इसको आप समझ लें कि किसी एक पॉइंट के पोलर में कब आर पॉजिटिव होगा, कब निगेटिव होगा, इसको समझना जरूरी है. ठीक है ना, क्योंकि इसको थ्रू आउट में कई जगह से यूज करूंगा. पोलर फॉर्म आपके लिए नया है, आसान, कोई ऐसी टफ चीज नहीं है, बट यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस. And this also I have derived, that how to obtain polar equation of a conic when focus is at the pole. See, in standard cases, if nothing is given, we will always assume pole at focus, pole at focus. But in case of a circle, I will explain that pole can be anywhere. I mean, it can be outside the circle, it can be at the center of the circle, it can be on the circumference of the circle. So there is a general misconception that pole is always at the origin. It may or may not. Okay, so I will explain all that cases. But if nothing is given, then we will, in case of conic, we will always assume that pole is at the focus. So this is your SP by PM ratio. SP by PM ratio, definition of conic, depending on the value of E, we will get if a point P is moving in such a way such that it is satisfying this SP by PM ratio equal to constant. So you will get all those five different conics depending on the value of E. So I'm not going to discuss all that, how, because already that is carried in previous lecture. Now it's important that from where we have this equation. So look at the previous lecture, already there I have explained. Here L is the length of semilattice rectum. We know that this lattice rectum is a chord passes through focus and is perpendicular to the axis. So suppose its length is total length is 2L. So this is semilattice rectum is L. Okay. R is the length of radius vector, and this 1 plus E is the eccentricity, cos theta, theta is the angle which this radius vector makes with the initial line. So always here you have to be, here we have assumed pole at focus and initial line as axis of the cone. So by using this I can write, and since we know that everywhere we have to measure distance from the pole, because here pole is basically playing the role of origin, your reference point from which you are trying to measure the length of the radius vector. Okay, so for that I need to express every term here in terms of point starting from the pole S, Sz minus Sn, and now you can, after writing, you'll get L by R equal to 1 plus E cos theta. So thus we one can get the equation of this. अब इसमें देखो आगे हमें क्या पढ़ना है. पहले तो थोड़ा सा हम एक आइडिया रखेंगे. You can also see that, this question show that equation L by R equal to 1 plus E cos theta and L by R equal to minus 1 plus E cos theta represent the same conic. So we already know that this is obtained by taking the points as R theta. We have this point L by R equal to 1 plus E cos theta. Now R theta has also this representation minus R theta plus pi, and this, if this point is also lying on the conic, so you can replace R by minus R and theta by theta plus pi. So again, you will get this equation which we have here, L by R equal to minus 1 plus E cos theta. So if you understand this properly,
that when r is positive, when r is negative, when angle has to be taken, vectorial angle has to be taken positive or negative, then there is no problem in this question. This question is very easy, but while checking copy, I have realized that most of the students, almost 90% students of the class in general, are making mistakes in this question. They are taking this sign convention very lightly. ठीक है, तो आपको मैंने समझा दिया है, क्योंकि आप अभी अगले साल नेक्स्ट सेमेस्टर में आप एडवांस कैलकुलस भी पढ़ोगे, वहां इसका बड़ा यूज होता है. ठीक है, नाउ लेट मी स्टार्ट विद द नेक्स्ट वन. ओके, हाउ टू मेजर डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स इन पोलर फॉर्म. कार्टेशियन में जैसे आप करते हो ना, कार्टेशियन में आपने देखा होगा, कार्टेशियन में डिस्टेंस निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि दो पॉइंट में वो डिस्टेंस फार्मूला लगा देते हैं, यूजुअल डिस्टेंस फार्मूला. बट कैन यू अप्लाई दैट इन पोलर फॉर्म, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट इन पोलर फॉर्म? सर, रूट अंडर आर वन स्क्वायर प्लस आर टू स्क्वायर प्लस टू रूट टू आर वन आर टू कॉस थीटा. वेरी गुड. कहां से आया ये फार्मूला? हैव यू सीन आई मीन द रीजन बिहाइंड दिस फार्मूला, हाउ यू हैव डिराइव दिस फार्मूला, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट? ठीक है, आपका आंसर बिल्कुल सही है. कैसे डिराइव किया, मतलब कहां से? डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट से पी एंड क्यू, सपोज पी वन पोलर कोऑर्डिनेट्स, आर वन थीटा वन एंड क्यू, एंड यू कैन एज्यूम पोलर कोऑर्डिनेट्स ऑफ थीटा टू. इन डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स इन पोलर फॉर्म, इन पोलर कोऑर्डिनेट. थोड़ा सा, क्योंकि इसमें जो लॉजिक यूज है ना, वही वो अगर आपको समझ में आ गया तो आप इजीली लाइन और इसका सर्किल का इक्वेशन डिराइव कर लो, क्योंकि आपके आगे की जो क्वेश्चन है वो उसी पे बेस्ड है. तो थोड़ा सा उसके बारे में आइडिया देना जरूरी, क्योंकि फिर वो क्या होगा ना, लेक्चर लेते वक्त या सवाल डायरेक्ट कराते वक्त आधा अधूरा सा लगता है. अब बहुत टाइम नहीं है तो मैं बहुत ज्यादा डिटेल नहीं जाऊंगा, पर फिर भी आप एक ऐसा बेसिक आइडिया दे दूंगा जिससे कि आपको क्वेश्चन में उम्मीद है प्रॉब्लम नहीं आएगी. ठीक है ना, तो सपोज किया कि कोई पॉइंट है, तो देखो हमेशा, क्योंकि बिकॉज वी आर डूइंग इट इन पोलर, सो ऑलवेज एज पर अजम्पशन वी हैव टू फर्स्ट फिक्स पोल एंड अ लाइन कॉल्ड इनिशियल लाइन और पोलर लाइन. सो सपोज दिस वन इज योर पोल एंड दिस वन इज द इनिशियल लाइन. ठीक है ना, ये पोल और एक इनिशियल लाइन हमेशा फिक्स कर दें, इसी को फिक्स लाइन भी बोलते हैं. उसके बाद हम सारा कंस्ट्रक्शन करेंगे. आपको पोल और ये इनिशियल लाइन, सपोज के ये कोई पॉइंट पी है जिसके कोऑर्डिनेट्स आर वन थीटा वन है, जिसके कोऑर्डिनेट्स के आर वन थीटा वन मीन्स दिस वन इज आर वन एंड दिस वन इज थीटा वन. ठीक है ना, एंड सपोज देयर इज अनदर पॉइंट से क्यू हुज कोऑर्डिनेट्स आर आर टू एंड थीटा टू. सो ऑब्वियसली दिस वन इज आर टू एंड दिस एंगल इज थीटा टू, दिस एंगल इज थीटा टू. नाउ आई नीड टू कंप्यूट द डिस्टेंस बिटवीन पी एंड क्यू, दिस डिस्टेंस, डिस्टेंस बिटवीन पी एंड क्यू, डिस्टेंस बिटवीन पी एंड क्यू इन पोलर फॉर्म. आपको ये डिस्टेंस नहीं लेना, पॉइंट पी और क्यू तो यहां है ना, तो आपको क्या करना है, ये डिस्टेंस मेजर करना है. सो यू कैन नॉट अप्लाई दिस फार्मूला दैट आर वन माइनस आर टू अंडर रूट आर वन माइनस आर टू होल स्क्वायर प्लस थीटा वन माइनस थीटा टू होल स्क्वायर विच वी आर यूजिंग इन पोलर आई मीन कार्टेशियन फॉर्म. एक्चुअली दिस आर वन इज दिस लेंथ इज विद रिस्पेक्ट टू दिस पोल. दूरी हमेशा कहां से मेजर करते हैं, पोल से. तो ये जो रेडियस वेक्टर है, ये रेडियस वेक्टर, मान लो पोल को मैं यहाँ ओ कह दे रहा हूँ, ये जो ओपी है और ये जो आपका रेडियस वेक्टर ओपी, इनका लेंथ कितना है, मैग्नीट्यूड ऑफ आर वन मैग्नीट्यूड ऑफ आर टू ना, ये लेंथ जो है ये मैग्नीट्यूड ऑफ आर वन मैग्नीट्यूड ऑफ आर टू है. सो हाउ यू विल अप्लाई दैट, हाउ टू फाइंड द डिस्टेंस बिटवीन दीज टू, बताएं बेसिक चीजें हैं. यस एनीवन, वो फार्मूला बिल्कुल सही था. देखो थोड़ा सा बेसिक आइडिया रखो ना, आप ऐसा नहीं कि चीजें हाई स्कूल सब पढ़ के आए हुए हो, और अगर ये आपको ये क्लियर हो गया ना, तो आपको लाइन का इक्वेशन और सर्किल का इक्वेशन हमेशा के लिए याद में करा दूंगा. क्योंकि अब तक क्या है ना कि हम सारा कैलकुलेशन कहां करके आते हैं, कार्टेशियन में करके आते हैं. अब वही सेम चीज पोलर, लेकिन पोलर में क्या होता है कि पोलर में किसी भी पॉइंट का ये जो आर वन जो होता है, ये लेंथ जो होगा, ये तो बेसिकली किसी पॉइंट से पोल के रेफरेंस में होता है ये. और थीटा वन क्या होता है, किसी फिक्स लाइन से एंटी क्लॉकवाइज में जो एंगल बनाता है वो उसे थीटा वन या और थीटा. सो वी आई नीड टू फाइंड डी. अच्छा ये बताओ, किसी भी ट्राइंगल में कोसाइन प्रोजेक्शन तो किसी भी ट्राइंगल में वैलिड है? जस्ट सपोज दिस वन इज साइड ए, दिस वन इज साइड बी, दिस वन इज साइड सी, एंड इन फ्रंट ऑफ ए सपोज दिस वन इज एंगल बी,
This one is angle capital B and this one is angle capital C. So we know that the cosine projection formula is valid everywhere. So agar mujhe jaise maan lo aapko likhna hai cos of C, B, cos of B ka kya formula hota hai? A square plus C square, sahi hai na? A square plus C square minus B square upon 2AC. Right? जो एंगल बी लिखना होता है उसे उसके एडजेसेंट साइड का स्क्वायर कर देते हैं, ए स्क्वायर स्मॉल ए बी सी आर साइड्स एंड कैपिटल ए बी सी आर एंगल। ये तो स्टैंडर्ड नोटेशन हमेशा ट्रायंगल के लिए अडॉप्ट करते हैं, देयर इज नथिंग टू राइट दैट व्हाट स्मॉल ए बी सी आर डिनोटिंग एंड कैपिटल ए बी सी। सो कॉस बी यू नीड टू राइट इट्स एडजेसेंट स्क्वायर ऑफ इट्स एडजेसेंट माइनस स्क्वायर ऑफ इट्स फेसिंग साइड अपॉन टू टाइम्स ए इंटू सी। तो ये फार्मूला देखो हमेशा वैलिड होता है। तो यहाँ से आप यहाँ से देखो, यहाँ से अगर मैं कहूँ कि बी स्क्वायर कितना होगा तो आप लिख सकते हो कि बी स्क्वायर इज इक्वल टू टू ए सी ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस टू ए सी कॉस बी। राइट, ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, इधर टू ए सी कर दो कॉस बी और इधर आएगा तो माइनस होगा ना, हाँ बी स्क्वायर। तो देखो क्या किया हमने कि बी स्क्वायर अगर लिखना था तो उसके दोनों जो सामने के साइड ए और सी उनका स्क्वायर किया माइनस टू टाइम्स देयर प्रोडक्ट इनटू द एंगल बिटवीन द साइड्स ए और सी के बीच में जो एंगल है वो। तो अब आप ये बताओ कि ये कितना होगा, आई मीन दिस वन इज थीटा वन, दिस वन इज थीटा टू, सो दिस एंगल विल बी टू माइनस वन थीटा टू। वेरी गुड। सो कैन आई अप्लाई कोसाइन प्रोजेक्शन फार्मूला इन ओपीक्यू? यस सर। कोसाइन that is valid for any triangle, cosine projection formula for triangle say POQ, okay POQ। so kya hoga yahan pe dekho, aapko ye distance formula chahiye, so d square, I can write d square hi to aapko required distance hai, so d square is equal to this r1 square plus r2 square, ha dekho adjacent side ka square r1 square प्लस आर टू स्क्वायर माइनस टू टाइम्स देयर प्रोडक्ट आर वन आर टू इंटू कॉस ऑफ एंगल बिटवीन देम, कॉस ऑफ एंगल बिटवीन देम थीटा वन माइनस थीटा टू, और कॉस ऑफ माइनस थीटा कॉस थीटा होता है आपको मालूम है। सो फ्रॉम हियर आई हैव डी इज इक्वल टू अंडर रूट आर वन स्क्वायर प्लस आर टू स्क्वायर माइनस टू आर वन आर टू कॉस ऑफ थीटा वन माइनस थीटा टू। अब देख लो ये भी लेंथ है ना, सब रियल नंबर्स हैं, माइनस टू आर वन आर टू कॉस ऑफ, और ये भी, तो ये डिस्टेंस फार्मूला बेसिकली उसका फार्मूला बनता है, यही आप अप्लाई करते हो ना। पोलर में हम वो यूज नहीं करते जो आप वो यूजुअल डिस्टेंस, आई मीन कार्टेशियन फॉर्म ही यूज करते हैं। तो दो पॉइंट के बीच में जब भी डिस्टेंस निकालना तो आप ये फार्मूला लगाओगे। डाउट तो नहीं किसी को इसमें? बिल्कुल बेसिक है ये सब चीजें, मैं एक शॉर्ट में रिकॉल कर रहा हूँ ताकि आपको एक आइडिया बिल्ट हो जाए कि मतलब करना क्या है। और पोलर में जब आप कैलकुलेशन करो तो हमेशा एक पोल और इनिशियल लाइन हमेशा फिक्स करते हैं और तब कैलकुलेशन कर, एंगल हमेशा एंटी क्लॉकवाइज में, पोलर इनिशियल लाइन से क्या लेंगे पॉजिटिव इफ यू आर मूविंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, अदरवाइज नेगेटिव। और रेडियस वेक्टर, पहले आप एंगल फिक्स करके फिर रेडियस वेक्टर को आई मीन आर पे देखो कि उसका साइन पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव, हमेशा ये नोटेशन अडॉप्ट करना, तो उम्मीद है आप कंफ्यूजन में नहीं रहोगे। चलते हैं अब इसको यूज करके मैं थोड़ा सा आपको कुछ इक्वेशन ऑफ सर्किल और पोलर फॉर्म ऑफ सर्किल और लाइन मैं डिराइव करता हूँ। Equation of circle in polar form. In polar form. शायद आपके बुक में दिया, चलो मैं वही नोटेशन यूज कर लेता हूँ, लेकिन मेन है कि उसका प्रूफ के पीछे क्या बेसिक आइडिया वो आपको समझना जरूरी है, ठीक है? और इस तरह की हमेशा आपको मतलब वो एक तो आपके एक पेज नंबर 100 बुक में भी दे रखा है इक्वेशन ऑफ सर्किल इन पोलर फॉर्म, क्योंकि एक्चुअल में एक्सरसाइज से क्वेश्चन पे मैं आऊंगा ना, तो ये दे रखा है और कहीं भी ये सब डेरिवेशन वगैरह पढ़ाया नहीं जाता। कार्टेशियन में तो आप बहुत ज्यादा पाओगे, लेकिन पोलर में थोड़ा इन्फॉर्मेशन कम रहती है, तो थोड़ा सा इसमें हम लोग जो नई चीजें वो ज्यादा सीखने पर फोकस करते हैं। तो एक काम करते, एक सर्किल लेते हैं सपोज, और आपको ओके लेट मी सपोज दिस वन इज सर्किल हैविंग सेंटर सी and suppose there is any point P and this radius of the circle is A. Suppose radius of the circle is A, center is at the point C and point P is moving, this point P is tracing this circle, ठीक है?
So in general, let us take the coordinates as r theta for coordinates of p. So obviously this r theta, because we are in polar form, so obviously there will be some point pole and there will be some initial line. So let me call this one as initial line. So you can see that, see, pole can be outside the circle. जो जनरल कंसेप्शन होता है पोल हमेशा ओरिजिन पे होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है. पोलर में पोल कैन बी एट ओरिजिन ऑफ योर कार्टेशियन, कैन बी एट, लेकिन वो जो सब्स्टिट्यूशन करते हो ना, x इक्वल टू r cos theta y cos, दैट सब्स्टिट्यूशन वी विल डू व्हेन पोल कंसाइड्स विद द ओरिजिन. सो नाउ आफ्टर डेराइविंग दिस वी विल सी दैट व्हेन पोल इज ऑन द सर्कमफेरेंस, व्हेन पोल इज एट द सेंटर, सो व्हाट विल बी द इक्वेशन ऑफ सर्किल, तो वो सब सीखेंगे हम. तो अब देखो ये r थीटा क्या बताता है. r थीटा मींस यू, this is r and theta. I mean this angle is theta in anticlockwise direction and this is r, hai na, ye kyunki r theta kya hota, r kahan se duri hoti hai, pole se, is point ki, pole se point p ki, aur theta jo ye bounding line initial line se banayega as per our assumption. Center ke coordinates kuch likh lete hain, center ke coordinates isme kuch de rakha hai, anyway main same notation likh leta hu. Center coordinates hai r1 theta kar lo usko, क्योंकि r मैंने इसके लिए यूज किया, सेंटर कोऑर्डिनेट को चलो r1 कर लो और एंगल अल्फा ले लो, जस्ट या कैपिटल r भी ले सकते हो, मैं बुक का ही नोटेशन ले लेता हूँ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी नोटेशन लो. मेनली कि इक्वेशन डिराइव कैसे करना वो आपको देखना है, एंड ज्वाइन दिस वन. ठीक है ना, तो ये एंगल कितना आपको है, देखो ये एंगल आपका अल्फा है और ये जो डिस्टेंस है ये r1 है, ये डिस्टेंस ही आर वन है. एक मिनट जरा होल्ड. सही है इसमें जो हम पाव इस्तेमाल करते हैं और जाल इस्तेमाल करते हैं. हाँ बट ठीक हाँ सही कोई दिक्कत नहीं, कोई नोटेशन यूज कर सकते. सो इक्वेशन ऑफ सर्किल इन पोलर फॉर्म. तो देखो यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है किसको, आप लोगों को जो बताया किसी को डाउट तो नहीं आता. पी के पॉइंट्स, आई मीन लोकस ऑफ पी इज दिस सर्किल. So we have assumed the coordinates of this P as r theta. So r is this radius vector, and let me call pole as O. So OP is basically r, and OC is r1, and this line OC makes angle alpha with the initial line. Angle alpha with the initial line. ठीक है. So what will be this angle? कितना हो जाएगा theta? प्रूफ है यूजिंग कोसाइन प्रोजेक्शन फॉर्मूला. इन ट्राइंगल POC. Now just look from the previous one. Here I have written d square is equal to square of the side r1 square plus r2 square minus 2 times r1 r2 into angle between them. Using cosine formula, b square is a square plus c square minus 2 times ac into angle between them. So I can directly apply here. Look, a square, I can say that a square is equal to, I can write r square plus r1 square minus 2 r r1 into cos of angle between them, cos of angle between r and r1, cos of theta minus alpha. So the path traced by r and theta, path traced by this r and theta will give you circle. So this one is the standard equation of circle. Yes. स्टैंडर्ड इक्वेशन. हाँ दे दीजिए साइमन, मैंने दे दिया, एक 10 क्वेश्चन का दिया है. हाँ दे दीजिए, अब एग्जाम का जब होगा होगा, अभी तो यहाँ बताएगा साइमन, दे दीजिए. ए स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर प्लस आर वन स्क्वायर. तो देखो ये इसमें वेरिएबल क्या है, यहाँ पे नोटिस करो, वेरिएबल आपका आर है और थीटा, आर थीटा, बाकी सब कॉन्स्टेंट है क्योंकि ए आपको रेडियस फिक्स है ना, ये दे रखता है. सो यू कैन नोटिस दैट इट इज क्वाड्रेटिक इन आर. एक चीज और नोटिस कर सकते हो, क्वाड्रेटिक इन आर है ये, अगर आप देखो इसको तो आर में क्वाड्रेटिक है. आर में क्वाड्रेटिक कुछ और भी चीज इंप्लाई करता है एक्चुअली, व्हेन यू एक्सटेंड दिस, सो यू वी नो दैट एनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हैव एटमोस्ट टू रूट्स,
at most two real roots. So in cases, I mean, you will find that this line, if you extend this line, there is a possibility that it may cut at two points. Either it will touch, suppose this point P is at this point, then it will cut exactly once, or it may cut exactly two points. So that this is the reason why we have quadratic in R. Okay, so this one is the required equation of circle in polar form. ठीक है ना, polar form जो हमेशा अगर cosine को projection form में direct लगा ना आ जाएगा. Now its particular case when pole is at on the circumference. I think the first corollary is you can write in this way R square minus the standard form R square minus 2 R R1 cos of theta minus alpha plus this R1 square minus A square equal to zero. This is the standard equation of circle in polar form. Now it's case one. I mean, it's particular. Let us discuss. It's given that the equation of circle passing through the pole. What will be the equation of circle passing through the pole? एक्चुअल में ये दो तीन चीजें आप पढ़ लोगे ना, लाइन का इक्वेशन पोलर फॉर्म में, सर्कल का इक्वेशन. तो जो बाकी क्वेश्चन जो अभी मैं कराऊंगा पोलर फॉर्म के लिए, जो इनिशियल ये आर थीटा का जो कन्वेंशन है और एक ये बेसिक एजम्पशन की पोलर हमेशा इनिशियल लाइन फिक्स करते हैं, तो आपको पोलर बहुत आसान और इंटरेस्टिंग लगेगा. आप देखना अभी आगे जो क्वेश्चन में कराऊंगा. द इक्वेशन ऑफ सर्कल पासिंग थ्रू द पोल इन दिस पोल मे बी आउटसाइड मे बी इनसाइड एनी वेयर. वॉट विल हैपन इफ दिस पोल इज ऑन द सर्कमफेरेंस. द इक्वेशन ऑफ सर्कल पासिंग थ्रू द पोल. If obviously if circle is passing through pole means pole is on the circumference. Pole is on the circumference. तो उस केस में क्या होगा? क्या-क्या observation आप यहाँ से कह सकते हो? देखो. Sir, R1 is equals to A हो जाएगा. Very good. ये जो length है, suppose करो ये point P यहाँ पे आ गया. तो ये जो इसका length center से कितना हो जाएगा? Equal to A. Doubt तो नहीं किसी को? भाई what we is R1? R1 is the length of center. Length of center from the pole. So if pole is already on the circumference, then distance between pole and center is equal to radius. So I need to substitute R1 equal to A. Diagram अलग से बनाने की जरूरत नहीं है ना, समझ में आ रहा है ना इसमें? I mean, yes sir. ऐसे समझो कि अगर ये आपका यहाँ से ये line यहाँ से pass कर रहा, कोई जरूरी नहीं कि line ऐसे बिल्कुल एक suppose करो कुछ इस तरह ये line pass कर रहा है और ये pole यहाँ आ गया, बाद के केस में pole यहाँ आ गया. तो यहां से ये दूरी कितना हो जाएगी? दूरी R1 था, दैट इज इक्वल टू A, रेडियस ऑफ द सर्किल. सो आई कैन पुट R1 इक्वल टू A. तो R1 इक्वल टू A पुट करोगे तो क्या होगा इस इक्वेशन में? ये जो आपका इक्वेशन है R स्क्वायर माइनस 2 R R1 cos ऑफ थीटा माइनस अल्फा प्लस R1 स्क्वायर माइनस A स्क्वायर इक्वल टू 0. तो R1 और A इक्वल हो गया तो ये दोनों टर्म कैंसिल हो गया, एक फैक्टर यहां से और कैंसिल हो जाएगा ना. R1 इक्वल टू A कर दिया तो कितना हाँ ठीक है, तो ये इक्वेशन कितना हो गया? एक फैक्टर यहाँ से और आर कैंसिल हो जाएगा. ऑब्वियसली आर इज नॉन जीरो, सो इन दैट सो इट विल बी आर इज इक्वल टू 2 आर वन कॉस ऑफ थीटा माइनस अल्फा. देखो ये इक्वेशन आपका क्या आ गया, आर इज इक्वल टू 2 ए कॉस थीटा. इनफैक्ट आर वन जो है वो ए है, रेडियस है, तो आप इसको इन जनरल कह सकते हो आर इज इक्वल टू 2a cos of theta minus theta 1. तो देखो कभी भी इस तरह का अगर इक्वेशन दिखाई दे r और थीटा को इन्वॉल्व करते वेरिएबल्स आर r एंड थीटा, और ये जो यहाँ कॉफिशियंट आ रहा है इसका हाफ जो है ये रेडियस होगा. हमेशा याद रखना, हम लोग देखेंगे बुक में भी क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त कि ये जो आ रहा है ना r is equal to a cos theta minus theta 1, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है when pole is at the circumference, when pole is on the circumference. The equation of a circle passing through pole, or you can say that when pole is on the circumference, when pole is on the circumference. Initial line तो obvious है, initial line हमेशा कहाँ से pass करेगा? Pole से pass करेगा. But pole can be, initial line can be like this, can be like this. It will not matter. Now, so second case. Equation of circle passing through the pole and having its center on the initial line. अब देखो इसमें एक special ये case है, मुझे मैं इसको लिख देता हूँ.
a second. The equation of when? Equation of circle. When circle passes through, when pole lies on circumference, let me change language here. When pole lies on circumference, and and having its center on the initial line, and initial line passes through center, and initial line passes through center. सही लगा, मैं एक नया फिर से डायग्राम बना देता हूँ, थोड़ा क्लियर हो जाए. क्वेश्चन ये कि पोल सर्कमफेरेंस पे हो और इनिशियल लाइन जो है ना वो इनिशियल लाइन सेंटर से पास करे, सेंटर से. सो यू कैन, यू हैव टू अज्यूम दिस वन एज इनिशियल लाइन. आप यहाँ पे भी ऐसे पोल लेके ऐसे भी क्रॉस कर सकते हो, वो कोई ये दिस वन इज द प्योर पोल एंड सपोज द पॉइंट पी इज हियर, उस कोऑर्डिनेट से आर थीटा ना, ये पॉइंट पी था जिसके कोऑर्डिनेट आर थीटा है. व्हेन पोल इज ऑन द सर्कमफेरेंस मीन सर्किल इज पासिंग थ्रू द पोल and center is lying, center of circle is lying on the initial line, lying on the initial line. तो क्या होगा ये equation, फिर किस में रेडियस होगा? अब ये बताओ कि आप अगर आप ये डिस्टेंस मेजर करो यहाँ से, ये क्या था, ये जो डिस्टेंस था आपका, ये तो आपका a है, ये तो आपका a है, रेडियस ऑफ द सर्किल है. ये क्या पोल और पॉइंट के बीच में डिस्टेंस कितना था? अगर आप पिछले डायग्राम में जाओ तो पोल और पॉइंट के बीच में डिस्टेंस r था. तो इस केस में क्या क्या सब्स्टिट्यूशन होगा आप बताओ सर. अल्फा की वैल्यू जीरो हो जाएगी और आर वन की वैल्यू, अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी. क्योंकि अल्फा किससे एंगल था? अल्फा था इनिशियल लाइन से, इनिशियल लाइन से जब सेंटर को, आई मीन पोल को जब सेंटर से ज्वाइन करते थे तो वो जो बाउंडिंग लाइन होता था वो इनिशियल लाइन से जितना एंगल बनाता था एंटी क्लॉकवाइज में वो था. तो अब तो लाइन तो यहीं से पास कर रहा है सेंटर से, ठीक है. तो अब तो वो तो पॉइंट वही रह गया ना, तो हम क्या करेंगे, ये अल्फा कितना हो जाएगा? जीरो, क्योंकि लाइन यहीं से पास कर रहा है. सो दैट अल्फा विल बी जीरो. वेरी गुड. और कोई सब्स्टिट्यूशन सर? वही मतलब आर वन विल बी इक्वल टू, ठीक है, बिल्कुल सही. आर वन विल बी इक्वल टू ए एंड अल्फा विल बी इक्वल टू जीरो. आर वन किसके किसके बीच में था? देखो ना, आर वन क्या था? आर वन यही है ना भाई, जब ये पॉइंट यहाँ पोल पे हो गया तो ये पोल और सेंटर के बीच में दूरी कितना है? ये रेडियस के बराबर है. तो ये जो डिस्टेंस आपने आर वन एज्यूम किया तो वो तो ए के बराबर रहेगा, साथ में अल्फा जीरो हो गया. क्योंकि बेसिकली ये लाइन जो है ना, ये कहाँ से पास कर रहा है? ये इसी से पॉइंट पास कर रहा है और वही लाइन ज्वाइन करने वाला भी है. पोल को जब आप सेंटर से ज्वाइन कर रहे हो तो ये जो लाइन, आप ये जो लाइन है ये इस एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है? पर प्रॉब्लम है कि ये लाइन और ये लाइन सेम हो गए तो अल्फा कितना हो गया? जीरो. अब देखो यहाँ पे ये लाइन, यही लाइन था और यही इनिशियल लाइन है, तो इससे एंगल कितना हो गया? जीरो. अल्फा जीरो हो गया एंड आर वन इज इक्वल टू, आर वन इज इक्वल टू ए. ये आपका आर वन था, आर वन इज इक्वल टू ए. तो अगर आप पहले वाले जो जनरल इक्वेशन था उसमें सब्स्टिट्यूशन करो तो सर्किल का आपका पोलर इक्वेशन आ गया. तीसरा केस, आर स्क्वायर माइनस टू आर आर वन कॉस थीटा माइनस अल्फा प्लस आर. तो मैं इसको पहले लिख देता हूँ, ये है आर स्क्वायर, आर स्क्वायर माइनस टू आर आर वन cos of theta minus theta 1, और क्या टर्म था, प्लस r1 square minus a square equal to 0, प्लस r1 square minus a square is equal to 0. ये आपका इक्वेशन था. तो इसमें ये सब्स्टिट्यूशन कर दो इसमें. सो दिस इंप्लाइज, हाँ वो थीटा 1 अल्फा है ना? हाँ, अच्छा, हाँ थीटा 1 अल्फा है, ठीक है, बिल्कुल सही. इसको यहाँ करेक्शन कर लें. वेरी गुड, थीटा वन अल्फा है, इसको माइनस अल्फा कर ले. हाँ, जो अपना नोटेशन लेक्चर तो वही रखते हैं, ठीक है ना. तो अब यहाँ पे देखो, आर वन इक्वल टू ए रखोगे तो ये दोनों टर्म कैंसिल हो जाएगा और एक आर रूट और इससे कैंसिल हो जाएगा. सो ये ऑलरेडी हमने निकाल दिया था, आर इक्वल टू टू आर वन कॉस ऑफ थीटा माइनस अल्फा, और उसमें भी अल्फा जीरो हो गया. तो बेसिकली क्या आ गया, ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्या आ गया, आर इज इक्वल टू टू ए कॉस ऑफ थीटा, थीटा r is equal to a cos of theta. अब यहां से देखो इंपॉर्टेंट assumption क्या है, इंपॉर्टेंट assumption क्या है कि इन केस
R equal to 2a cos theta. This one is the equation of circle having its diameter as 2a. And remember, in this case, pole will be on the circumference and initial line passes through the center. Initial line passes through the center. Okay. Now, what will happen if your pole is at this point, center? If pole is at center. इसमें केस और ले लो, बुक में शायद दिया नहीं है, चलो मैं ऐसा करता हूं. व्हेन पोल इज एट सेंटर, पोल इज एट सेंटर ऑफ द सर्किल एंड ऑब्वियसली इनिशियल लाइन पासेस थ्रू द पोल सेंटर, उस केस में क्या होगा? कुछ और सब्स्टिट्यूशन कर सकते हैं यहाँ पे. ये थीटा किससे एंगल बनाता है? 90 हो जाएगा. नहीं नहीं, ये थीटा जीरो हो जाएगा सर. हमने ये नया डायग्राम बना दिया. पोल जो है ना यहीं पे है, दिस वन इज योर पोल नाउ. तो थीटा कितना हो जाएगा? सॉरी, क्या मैंने किया इसमें आर इज इक्वल टू ए कॉस थीटा, 90 डिग्री होगा ना? नहीं, ये पॉइंट भी एग्जैक्टली यहाँ नहीं, मतलब ये कहीं भी हो सकता है. मैं तो मूव कर रहा है, तो जैसे डायग्राम समझाने के लिए मैंने कर दिए. एक मिनट दोबारा देखते हैं, पीछे वाला क्या था यहाँ पे, आर और थीटा. ठीक है, तो पोल, पहली बात आर कितना हो जाएगा? जब आर डिस्टेंस है सेंटर का पोल से, जब पोल सेंटर पहुंच गया तो एक तो आर जीरो हो जाएगा, आर जीरो हो जाएगा, अल्फा जीरो हो जाएगा. R zero and alpha zero. ठीक. Put R equal to zero. General equation जो वहाँ put करो, R equal to zero, alpha equal to zero. यहाँ put करो R, देखो sorry R कह रहा हूँ मैं. R one zero and alpha zero. अगर R one ये zero करोगे तो ये term क्या complete खत्म हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा. क्या बचा? R square equal to a square. Doubt तो नहीं? R square equal to a square. Actually point भी ऐसा नहीं है symmetry, मतलब ये तो मैंने ये point भी तो इसमें moving है ना. तो मान लो किसी इंस्टेंट यहाँ इस पॉइंट पे तो ये बन रहा है, ऐसा नहीं कि 90 डिग्री ऐसा है. ये जो ये पॉइंट यहाँ पे भी हो सकता है, वो तो इंस्टेंट कहीं भी हो सकता है ना. पॉइंट ये तो वेरिएबल है ना, ये तो मूव करेगा तो ट्रेस करेगा. वो फिगर मैंने थोड़ा सा ऐसा सिमेट्रिक लग रहा है, ऐसा नहीं कि 90 डिग्री होगा. ठीक है, अब मैं ये कह रहा हूँ कि पोल देखो सेंटर पे. पोल बेसिकली क्या है? ये आर वन के हाथ से क्या था, समझने की कोशिश करें. आर वन क्या है? आर वन इज द डिस्टेंस ऑफ सेंटर फ्रॉम द पोल. सो इफ योर पोल इज इटसेल्फ, इफ योर पोल इज इटसेल्फ एट द सेंटर, if your pole is itself at the center, then R1 will be equal to zero. ठीक है? तो अगर R1 yes. zero हो गया, R1 zero का ये तो पूरा term ही complete हो, खत्म हो गया. और ये भी R1 zero हो गया. ये equation था ना, R square minus 2R R1 cos of theta minus alpha plus R1 square minus A square equal to zero. तो R1 zero होने से ये पूरा term complete हो, खत्म हो गया, ये खत्म हो गया. क्या बच गया? R square equal to A square. R square to A square और R is equal to plus minus A. R is equal to plus minus A. ठीक है, देखो ये क्यों बता रहा हूं आपको, क्योंकि जब आप ITJM के एग्जाम में बैठोगे वहां पे अक्सर क्या होता है कि जो डबल इंटीग्रल ट्रिपल इंटीग्रल के क्वेश्चंस आते हैं, तो जब उनका प्रोजेक्शन लोगे ना तो प्रोजेक्शन सर्कुलर बनता है. तो वो सर्कुलर मान लो उस पे आप कुछ वॉल्यूम या कुछ इंटीग्रेट करो, सर्कुलर बेस पे आप हाइट से मल्टीप्लाई करके और आप कुछ वॉल्यूम या एलिमेंट या आपको आप इंटीग्रेट करना चाहते हो, तो कभी कभी क्या होगा कि वो एक ऐसा केस बनेगा कि पोल जो होगा, अगर देखो पोल अगर आप सेंटर पे हो और मान लो ये आपको पूरा रीजन कवर करना है, तो यहाँ एंगल जीरो से टू पाई आपको मूव करना है. लेकिन अगर आप यहाँ पे हो तो इस लाइन के अलावा आपको सिर्फ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू मूव करना पड़ेगा. दोनों जगह लिमिट चेंज हो जाएगा. अगर आप इन बारीकियों को ध्यान नहीं दोगे तो आप आता हुआ सवाल गलत कराओगे, क्योंकि वो एक मतलब ये जैसे कार्टेशियन में करते हैं ना, वैसे एक याद हो जाता है कि पोल मतलब ओरिजिन पे होगा. अब मैंने आपको देखो तीनों केस बताया, पोल जरूरी नहीं ओरिजिन पे, पोल ओरिजिन पे जब होगा तो फिर वो वही कार्टेशियन वाला जो आता है वो आ जाएगा. देखो क्यों? क्योंकि आप x इक्वल टू आर कॉस थीटा और y इक्वल टू आर साइन थीटा रखते हो, तो आर आर स्क्वायर इक्वल टू कितना होता है? एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. अगर यहाँ से आप कार्टेशियन में जाना चाहो, यहाँ से अगर आप कार्टेशियन जाना तो आर स्क्वायर को पुट कर दो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. तो ये बताओ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू ए स्क्वायर किसका इक्वेशन है कार्टेशियन में? सर्किल का इक्वेशन जिसका सेंटर जीरो जीरो और रेडियस ए है. देखो यहां से आ गया कि नहीं ये चीज? अगर आप इस पोलर फॉर्म से कार्टेशियन में गए तो ये किसका इक्वेशन है? इक्वेशन ऑफ सर्किल विद सेंटर जीरो जीरो एंड रेडियस ए.
तो आर इक्वल टू प्लस माइनस से कभी भी आ जाए, जैसे आर इक्वल टू वन अगर दे रखा है आपको पोलर फॉर्म, इसका मतलब सर्किल डिनोट कर रहा है, सर्किल विद सेंटर जीरो जीरो एंड रेडियस वन, आर इक्वल टू वन या प्लस माइनस वन जो भी आए ये क्या डिनोट करेगा, सर्किल विद सेंटर। तो याद रखना जब r इक्वल टू कॉन्स्टेंट है इसका मतलब सर्किल होगा जिसमें पोल जो है वो सेंटर पे लाई कर रहा होगा, अगर r इक्वल टू 2a cos थीटा में है तो आप हमेशा याद रखना कि पोल कहाँ होगा, सर्कमफेरेंस पे होगा, पोल कहाँ होगा सर्कमफेरेंस। तो ये दो इक्वेशन आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो अभी मैं क्वेश्चन जब कराऊंगा तो वहां मैं इन सब सारी चीजों को यूज करूंगा, क्योंकि एक्चुअली देखो कार्टेशियन में बहुत सारे लेक्चर आपको मिल जाएंगे लेकिन पोलर आप ही नहीं, 11th 12th में बहुत कार्टेशियन पे करके आया हूं, अब आपका सेमेस्टर एक एग्जाम इतना लेट सॉरी क्लासेस मिला है कि बहुत मैं डिटेल में नहीं जा सकता, वरना ये बहुत इंटरेस्टिंग चीजें हैं, फिर मैं कुछ अलग से बाद में लेक्चर रिकॉर्ड करके आपको दे दूंगा, लेकिन एक होता है ना किसी सब्जेक्ट का जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है तो कम से कम वो आपको समझ में आ जाए ताकि आपको कल के दिन कैलकुलेशन की जरूरत पड़े आप खुद से भी सीख सको। तो हमेशा याद रखना पोलर के साइन कन्वेंशन ये कहते हैं कि कभी भी जो आर थीटा के लिए हमेशा पोल फिक्स करोगे कि इनिशियल लाइन, हमेशा उसके रेफरेंस से बात करते हैं, जैसे आप कार्टेशियन में एक ओरिजिन होगा डिस्टेंस वहां से मेजर करते हो, उसी तरह ही पोलर कोऑर्डिनेट्स के अपने साइन कन्वेंशन है, और ये थ्रू आउट कन्फ्यूजन से बचने के लिए मैथमेटिशियंस ये थ्रू आउट एडॉप्ट कर रखा है। जैसे कहते हो ना कि कोई कोई लैंग्वेज मलयालम जा रहा है, कोई उर्दू जान रहा है, कोई कहीं जा रहा है, कहीं से आप दूसरे कंट्री में जा रहे हो, आप एक इंटरनेशनल लैंग्वेज बना रखा है ना कि इंग्लिश कॉमन लैंग्वेज होगी जो सब लोग मतलब एक दूसरे को अगर अपनी बात समझाने तो कॉमन लैंग्वेज में आप लोग इंटरप्रेट कर सको। तो वैसे मैंने बताया कि जब पोलर यहाँ पे जब पोलर फॉर्म में जब आप मूव करते हो तो पोलर फॉर्म में जब ये बाउंडिंग एंगल से एंगल बनाता है तो एंगल तो ये भी ले सकते हो, एंगल ये भी ले सकते हो, इसको जब आगे एक्सटेंड करो तो ये भी एंगल ले सकते हो, ये भी एंगल ले सकते हो, तो अब आप इस तरह तो कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, और कब पॉजिटिव लेंगे कब नेगेटिव लेंगे। तो एक मैथमेटिशियंस ने एक अपनी बातों को रखने के लिए कॉमन सिस्टम अडॉप्ट किया गया, ठीक है ना, कन्फ्यूजन अवॉइड करने के लिए, तो वो पोलर का कन्वेंशन है। तो पहले आप वो चीज समझ लो, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते उसी पोलर कन्वेंशन को। आप देखो सर्किल का इक्वेशन आपका डेरिवेशन एक लाइन का, अगर आपको कॉस प्रोजेक्शन फार्मूला देखो डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट के लिए यहाँ निकालने पी और क्यू के बीच में डिस्टेंस ये कंप्यूट किया और डिस्टेंस कंप्यूट करते सेम टेक्निक यूज कर लिया यहाँ पे इस ट्राइंगल के लिए, एक लाइन में सर्किल का इक्वेशन डिराइव हो गया। और उसके पर्टिकुलर केसेस करा दिए, केस वन जिसमें पहले सर्किल पोल से पास टाइम इन पोल इज लाइंग ऑन द सर्कमफेरेंस, सेकंड केस जो हो गया वो ये हो गया, पोल जब सर्कमफेरेंस पे हो और साथ में इनिशियल लाइन सेंटर से पास करे तो इक्वेशन इस फॉर्मेट में आ जाएगा, और जब पोल इटसेल्फ सेंटर पे हो तो आर इक्वल टू प्लस माइनस है। तो वहां पे जब वो हमें एडवांस कैलकुलस के क्वेश्चन में मैं यहाँ मार्क कर दे रहा हूँ, वहां पे मैं यूज करूंगा कि अगर मान लो इसका पूरा आपको एरिया कंप्यूट करना होगा पूरा रीजन का, तो आप यहां से अगर लिमिट घुमाओगे ना तो आपको एक राउंड ले हुए तब ये पूरा एरिया कवर होगा, ये जो आपका उसमें जो स्ट्रिप जब डिवाइड करते हैं जब आप एडवांस कैलकुलस से पढ़ोगे ताकि पूरा रीजन कवर कर ले तो उसको जीरो से टू पाई लेंथ एंगल देना होगा तब ये पूरा रीजन कवर होगा, लेकिन अगर आप पोल पे होगे तो आपको माइनस पाई बाय टू से पाई दोगे तब ये पूरा रीजन कवर होगा। तो दोनों जगह लिमिट चेंज हो जाएगा और लिमिट चेंज होने से आंसर चेंज हो जाता है। मैं आपको दिखाऊंगा जब मैं कंपटीशन की क्लासेज लूंगा तो मैं दिखाऊंगा कि ये सब चीजें समझना क्यों जरूरी है, ठीक है। तो यह अब क्योंकि टाइम है नहीं तो मैं आज का लेक्चर यहीं पे कंप्लीट करता हूँ, मेरी अगली क्लास है और इस लेक्चर को मैं शेयर कर दूंगा आप लोग आगे देखेंगे, ठीक। थैंक यू सर